सुनना तो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास एक केट है जिसको सीवियर किस्म की डिहाइड्रेशन है और उनको कॉन्स्टिपेशन भी थी। तो हमारे एमफिल स्टूडेंट है जो क्लिनिक में है, उसने इसका रिहेबिलिटेशन किया है और उनको फ्लूइड थेरेपी चल रही है और फीसिस भी ये थ्रू उसके जो ग्लिसरीन जो टेबलेट होती है वो इंसर्ट किया था, उससे बहाल हो गया है। ये ड्रिप चल रही है, ड्रिप देखो, और एनिमल की और कंडीशन देखो किस तरीके से हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं। ये स्टूडेंट्स के लिए लर्निंग भी पॉइंट होती है और किसी भी पेशेंट को ये क्रिटिकल कंडीशन में आए तो पहले उनका फ्लूइड थेरेपी और आईवी कैन्यूला करके उनको बहाली करनी होती है। थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग अवर चैनल।